नमस्कार दोस्तों, आपका मेरे YouTube चैनल में स्वागत है। दोस्तों मैं हूं संतोष कुमार और आज बात कर रहे हैं दोस्तों बेटनीसोल टैबलेट के बारे में। दोस्तों बेटनीसोल टैबलेट का काम क्या है और यह किस बीमारी में दोस्तों इस टैबलेट का उपयोग किया जाता है, और दोस्तों बेटनीसोल टैबलेट का डोज क्या है, साइड इफेक्ट क्या है, प्राइस क्या है, आपको सारी जानकारी दोस्तों हम इसी वीडियो में बताएंगे। तो चलिए दोस्तों, बेटनीसोल टैबलेट का फुल रिव्यू करने से पहले अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ दोस्तों सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि ऐसे ही स्वास्थ्य संबंधी जानकारी आप सबसे पहले देख सके। तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तों बेटनीसोल टैबलेट का फुल रिव्यू। दोस्तों बेटनीसोल टैबलेट जीएसके कंपनी की एक बेस्ट प्रोडक्ट है, और बेटनीसोल टैबलेट की दोस्तों कीमत की बात करें तो इस टैबलेट का कीमत है 10 रुपये 65 पैसा, जो 20 टैबलेट के स्ट्रिप में आती है। दोस्तों बेटनीसोल टैबलेट आपको किसी भी मेडिकल में आसानी से मिल जाएगी। दोस्तों बेटनीसोल टैबलेट की काम की बात करें तो बेटनीसोल टैबलेट का उपयोग एलर्जी, गंभीर एलर्जी, दम्मा, खांसी, चर्म रोग, गठिया संबंधी विकार, एक्जिमा, सोराइसिस, और दोस्तों अगर आंखों में सूजन है या आंख में लालिमा है तो दोस्तों उस स्थिति में भी इस टैबलेट का उपयोग काफी किया जाता है। दोस्तों बेटनीसोल टैबलेट का उपयोग की बात करें तो इस टैबलेट का रिजल्ट काफी एक्सीलेंट देखने को मिलती है। ज्यादातर मामले में इस टैबलेट का उपयोग खांसी में और दोस्तों दमा एलर्जी को कम करने में दिया जाता है। इसके साथ ही दोस्तों इस टैबलेट का उपयोग चर्म रोग संबंधी बीमारी में भी किया जाता है, जैसे सोराइसिस, या जहाँ खुजलाहट या खुजली है तो उस स्थिति में भी दोस्तों बेटनीसोल टैबलेट का उपयोग काफी किया जाता है। दोस्तों बेटनीसोल टैबलेट से ड्यूल ड्रग्स में आती है और यह बिना डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन के बगैर दोस्तों इस टैबलेट को नहीं खरीदें। दोस्तों अगर बेटनीसोल टैबलेट में कंपोजिशन की बात करें तो बेटनीसोल टैबलेट में दोस्तों कंपोजिशन है बेथामेथासोन 0.5 mg, और दोस्तों इस कंपोजिशन का काम क्या है हम अपने वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में भी दे चुके हैं, आप वहां भी देख सकते हैं। दोस्तों बेटनीसोल टैबलेट की डोज की बात करें तो बेटनीसोल टैबलेट का उपयोग 10 साल से ऊपर के व्यक्ति को ही करना चाहिए। और दोस्तों बेटनीसोल टैबलेट की अगर साइड इफेक्ट की बात करें तो बेटनीसोल टैबलेट का साइड इफेक्ट है मतली या उल्टी, चक्कर आना, शरीर पर लाल चकत्ते, और दोस्तों सबसे बड़ी बात बेटनीसोल टैबलेट का उपयोग दोस्तों जो बीपी या ब्लड प्रेशर के पेशेंट हैं, हाई ब्लड प्रेशर के पेशेंट है दोस्तों, उस व्यक्ति को दोस्तों बेटनीसोल टैबलेट का उपयोग कदापि नहीं करना चाहिए, अन्यथा दोस्तों ब्लड प्रेशर में बढ़ोतरी हो सकती है। दोस्तों इसके साथ ही दोस्तों अगर जो शुगर की चीनी की बीमारी से ग्रसित आदमी है उस स्थिति में भी दोस्तों इस टैबलेट का उपयोग कम करना चाहिए। दोस्तों बेटनीसोल टैबलेट का उपयोग मैं भी अपने पेशेंटों पे करता हूं और इस टैबलेट का दोस्तों एक्सीलेंट रिजल्ट देखने को मिलती है। ज़्यादातर इस टैबलेट का उपयोग दोस्तों खांसी, सर्दी या एलर्जी संबंधी उपयोग, इसके साथ ही दोस्तों इस टैबलेट का उपयोग गठिया संबंधी विकार को दूर करने में भी दिया जाता है। तो चलिए दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही। अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ दोस्तों सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए।